हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम आदित्य, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल हैकर यार में। तो आज के इस वीडियो में एक कॉफ़ी ब्लेंडर बनाने वाला हूँ। इसे कैसे बनाते हैं इसकी पूरी डिटेल्स इस वीडियो में दिखाया हूँ, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक बिजली फिटिंग पाइप लेंगे 15 सेंटीमीटर का। एक मोटर लेंगे, अगर आपके पास ख़राब ट्रिमर होगा उसमें से निकाल लीजिएगा, नहीं तो आप दुकान से परचेज कर लीजिएगा।
1 hour later.